Hello students, how are you all? Hope you are fine and safe at your place. So let's start today's class. Today's lecture for class 3rd, subject English grammar, and the book name is PC Rains. So today we are going to start a new chapter, chapter 9. So lecture 1 of chapter 9, and the topic is degrees of comparison. Topics to be covered in this lecture, we will do definition, examples, rules and exercise. So let's start today's lecture. So students, we have already learned about nouns and adjectives. So let's do the quick revision of nouns and adjectives. So what are nouns? Names of the person, place, animals and things are known as nouns. And what are adjectives? Adjectives are words that describes a person, place, animals and things. So let us see the examples. If I say he is a student, okay, so student is a noun here, okay, but if I say he is a brilliant student, so brilliant word is describing the student, it is telling more about the student, so this word brilliant is adjective here, okay. So students, adjective are not only used to describe noun but also used to compare the naming words. जो हमारे adjective हैं वो हमारे noun को ही describe नहीं करते बल्कि हमारे नेमिंग वर्ड्स को कंपेयर भी करते हैं. सो लेट्स सी, लेट अस सी द एग्जांपल्स. एलिस इज अ स्मार्ट गर्ल. सो हेयर स्मार्ट इज अ एडजेक्टिव. ओके, स्मार्ट इज एन एडजेक्टिव हेयर. सो हेयर द एडजेक्टिव स्मार्ट इज नॉट कंपेयरिंग विथ एनीवन. ओके, सो इन सेकंड सेंटेंस एलिस इज अ स्मार्टर देन जॉय. सो दिस वर्ड स्मार्टर इज ऑल्सो इन एन एडजेक्टिव हेयर. ओके, for Alice is comparing with Joy. So we can see in this sentence that the comparison of two person, Alice and Joy. Now in third sentence, Alice is the smartest girl in the class. Though this smartest word is also an adjective as it is comparing Alice with all the students of the class. Okay, so these words smart, smarter and the smartest tell us about the degrees of comparison. Adjectives that compare one or more things use degrees of comparison. So this is the definition of degrees of comparison. Now there are three degrees of comparison. One is positive, second is comparative and third is superlative. So let's talk about positive first. This degree always denotes a simple quality and it does not make any comparison. सो इन दिस डिग्री बेटा, ये जो हमारी पॉजिटिव डिग्री है वो हमें सिंपल क्वालिटी डोनेट करती है और कोई कंपेरिजन शो नहीं करती है. ओके, सो लेट अस सी एग्जाम्पल. राम इज़ अ टॉल बॉय. सो इन दिस सेंटेंस नो कंपेरिजन इज शोन है. ओके, ओनली वी आर टॉकिंग अबाउट द क्वालिटी ऑफ राम. नाउ सेकेंड डिग्री कंपेरेटिव. सो कंपेरेटिव डिग्री, दिस डिग्री कंपेयर टू थिंग्स टूगेदर. इस डिग्री में बेटा दो चीज़ों का कंपैरिजन होता है. लेट अस सी द एग्जांपल. श्याम इज टॉलर देन राम. सो यू कैन सी द हेयर ओनली टू पर्सन्स, मींस द कंपैरिजन ऑफ टू पर्सन इज देयर, श्याम एंड राम. ओके, श्याम इज टॉलर देन राम. जो श्याम है वो राम से लंबा है. नाउ लास्ट इज सुपरलेटिव. दिस डिग्री कंपेयर मोर देन टू थिंग्स एंड टेल अस विच इज द हाइएस्ट वन. जो हमारी सुपरलेटिव डिग्री है बेटा उसमें दो से ज़्यादा का कंपैरिजन होता है एंड टेल अस विच इज़ द हाईएस्ट वन, और वो ये भी बताते हैं कि वो सबसे बड़ी है. नाउ लेट अस सी द एग्जांपल. रवि इज़ द टॉलेस्ट अमंग ऑल. ओके, जो रवि है वो सब में बड़ा है, लंबा है, सॉरी. ठीक है, जो रवि है वो टॉलेस्ट अमंग ऑल. रवि इज़ द टॉलेस्ट अमंग ऑल. वो रवि सबसे लंबा है. Now let's talk about formation of comparative and superlative degree of adjectives. Now rule number one, so this is our rule number one. At the end of positive word, we generally add er for comparative degree and est for superlative degree. Okay? Most of adjectives form the comparative by adding er and the superlative by adding est at the end.
ओके जो हमारे कंपेरेटिव और जो सुपरलेटिव है बेटा उसमें ये बताया जा रहा है, जो हमारे कंपेरेटिव डिग्री है उसमें हम लास्ट में पॉजिटिव वर्ड में ईयर ऐड करते हैं, कंपेरेटिव में चेंज करते हैं जब, एंड सुपरलेटिव में हम ईएसटी लास्ट में ऐड एंड में ऐड करते हैं पॉजिटिव डिग्री के. ओके सो लेट लेट अस सी द एग्जांपल्स. नाउ हियर यू कैन सी पॉजिटिव कंपेरेटिव एंड सुपरलेटिव, राइट. सो पॉजिटिव में जो हमारा टॉल है बेटा वो कंपेरेटिव में व्हाट वी आर एडिंग ई आर. ओके इन कंपेरेटिव एंड इन सुपरलेटिव वी आर एडिंग ओनली ई एस टी एट द एंड, इन द एंड. ओके नाउ इफ यू एड ई आर देन व्हाट विल बिकम टॉलर एंड ई एस टी देन इट विल बिकम टॉलेस्ट. ओके सो टॉल टॉलर टॉलेस्ट, small smaller smallest, long longer longest, young younger youngest, strong stronger strongest, rich richer richest, great greater greatest. So this is our rule number one. हमें last में क्या add करना है, comparative में er and superlative में est. Okay so let's see rule number two. So this is our rule number two. When the positive word ends in E, we add only R in comparative and ST in superlative to the adjective. Okay? So, इस rule number 2 में बेटा जो positive word है अगर end में हमारे E letter आता है so what you have to use? You have to use R in comparative and ST in superlative only. Okay? So, let us see the examples. So, you can see here positive, comparative and superlative. ओके देखो फाइन लार्ज नाइस वाइट एंड क्लोज सभी वर्ड्स में लास्ट में हमारे ई लिखा हुआ है, राइट. जो लास्ट में जो लेटर है हमारा वो क्या है, ई है. ओके सो हमारे लास्ट में जब ई आ रहा है बेटा वो ये कह रहा है सेकंड रूल नंबर टू में कि जब लास्ट में ई लेटर आता है सो आपको कंपेरेटिव में ओनली आर एड करना है एंड सुपरलेटिव में यू हैव टू एड एस टी. ओके यू डोंट हैव टू राइट ई E again because E is already written here. Okay, so let's read. Fine, finer, finest. Large, larger, largest. Nice, nicer, nicest. White, whiter, whitest. Close, closer, closest. So this is the rule number two. Okay, so in rule number two, last में जब हमारे E letter आता है, ओके सो आपको कंपेरेटिव में यू हैव टू ऐड ओनली आर एंड इन सुपरलेटिव यू हैव टू ऐड ओनली एस टी. ओके सो दिस इज आवर रूल नंबर टू. सो लेट्स सी रूल नंबर थ्री. सो दिस इज आवर रूल नंबर थ्री. व्हेन पॉजिटिव वर्ड एंड्स विद वाई प्रेसिडेड बाय कॉन्सनेंट देन वाई इज चेंज इन टू आई बिफोर एडिंग ई आर इन कंपेरेटिव एंड एस ई एस टी इन सुपरलेटिव. ओके सो ये जो थर्ड रूल है बेटा हमारे वो जो पॉजिटिव वर्ड में अगर एंड में हमारे वाई आता है, वाई लेटर आ रहा है और उससे वाई से पहले अगर हमारा कॉन्सोनेंट आता है सो यू हैव टू चेंज वाई इनटू आई. ओके बिफोर एडिंग ई आर इन कंपेरेटिव एंड ई एस टी इन सुपरलेटिव. ओके लेट अस सी द एग्जांपल्स. ओके पॉजिटिव कंपेरेटिव एंड सुपरलेटिव. पॉजिटिव में हैप्पी या लास्ट में वाई है एंड वाई से पहले हमारा कॉन्सोनेंट है, राइट. एंड यू ऑलरेडी नो वोवल्स आर फाइव लेटर्स ए ई आई ओ यू एंड रेस्ट लेटर्स आर कॉन्सोनेंट. ओके सो वाई से पहले हमारा पी है, कॉन्सोनेंट है. यहाँ पे भी वाई से पहले वी है, कॉन्सोनेंट है. सो वाई से पहले हमारा कॉन्सोनेंट है सो वी विल चेंज वाई इंटू आई एंड वी विल एड ई आर इन कंपेरेटिव. And again in superlative, we will change Y into I and we will add EST in superlative. Okay? Happy, happier, happiest. Heavy, heavier, heaviest. Easy, easier, easiest. Lovely, lovelier, loveliest. Healthy, healthier, healthiest. Funny, funnier, funniest. Dirty, dirtier, dirtiest. Dry, drier, driest. सो दिस इज़ आर रूल नंबर थ्री. रूल नंबर थ्री में आपको y को चेंज करके i लगाना है और हमारे कंपेरेटिव में er, सुपरलेटिव में est. ओके जस्ट y को आपको क्या किस में चेंज करना है, i में.
So this is our rule number 3. Let's see rule number 4. So this is our rule number 4. When positive word ends in single consonant preceded by a vowel, this consonant is doubled before adding ER in comparative and EST in superlative. Okay, so rule number 4 में बेटा वो कह रहा है कि पॉजिटिव वर्ड जब हमारा सिंगल कॉन्सनेंट ओके आता है लास्ट में और उससे पहले हमारा वोवल आ रहा है तो हम उस कॉन्सनेंट को डबल कर देंगे ओके बिफोर एडिंग ई आर इन कंपेरेटिव एंड ई एस टी इन सुपरलेटिव. सो लेट अस सी द एग्जांपल्स पॉजिटिव कंपेरेटिव एंड सुपरलेटिव. सो यहाँ पे आप देखो कि जी है बिग जी है जी से पहले हमारा वोवल है राइट वोवल हमारे 5 लेटर्स होते हैं ओके व्हाट आर ए ई आई ओ यू. सो दीज 5 लेटर्स आर वोवल्स. सो आपको क्या करना है वोवल से पहले आपका कॉन्सनेंट है कॉन्सनेंट से वोवल है सो आपको जो लास्ट लेटर हमारा जो कॉन्सनेंट है उसको आपको डबल करना है कंपेरेटिव में एंड सुपरलेटिव में ओके उस वर्ड को आप डबल कर दोगे एंड यू हैव टू ऐड ई आर इन कंपेरेटिव एंड ई एस टी इन सुपरलेटिव ओके. सो बिग बिगर बिगेस्ट हमने यहाँ पे जी को डबल कर दिया है. हमने आपको बताया कि कॉन्सनेंट को आपको डबल करना है लास्ट जो कॉन्सनेंट है हमारा ओके. यहाँ पे देखो हॉट है टी है तो टी को हमने यहाँ पे डबल कर दिया. यहाँ पे एन है तो हमने एन को यहाँ पे डबल कर दिया ओके. सो बिग बिगर बिगेस्ट हॉट hotter hottest thin thinner thinnest slim slimmer slimmest fat fatter fattest sad sadder saddest red redder reddest. So this is our rule number 4. आपको rule number 4 में क्या करना है आपको last में जो consonant है और उससे पहले हमारा vowel है तो आपको last वाले जो consonant है उसको आपको double करना है और you have to add er in comparative and est in superlative. Okay, so now you have to open your English grammar book. So this is our chapter 9 and the page number is 36. Okay, and the topic is degrees of comparison. Study the sentences given below. The hippopotamus is a large animal. So large is an adjective here. Okay, now no comparison is showing here. An elephant is a larger than a hippopotamus. So larger is also an adjective. But here you can see comparison of two animals are showing here. Okay. And elephant and hippopotamus. An elephant is a larger than a hippopotamus. Means वो कह रहे जो elephant है वो hippopotamus से बड़ा है. Now third sentence. The whale is the largest animal. So largest is also an adjective. जो वेल है वो हमारी तीनों में से तीनों एनिमल से सबसे बड़ी है ओके. इन द अबव थ्री सेंटेंसेस वी आर कंपेयरिंग द साइजेस ऑफ अ हिप्पोपोटामस एन एलिफेंट एंड अ वेल ओके. एडजेक्टिव दैट कंपेयर वन और मोर थिंग्स यूज डिग्री ऑफ कंपेरिजन वी हैव ऑलरेडी मीन्स आई हैव ऑलरेडी टॉट यू दीज थ्री डिग्रीज इन योर लेक्चर पॉजिटिव कंपेरेटिव एंड सुपरलेटिव. Positive when there is no comparison, right? And comparative when we compare two things. जब हम दो चीज़ों का comparison करते हैं then what, which degree we use? We will use comparative. Okay? And in superlative when we compare more than two things. Okay? जब हम एक means दो से ज़्यादा का comparison करते हैं then what degree we, which degree we will use? We will use superlative degree. Okay? Now move to page number 37. So in page number 37, these are the examples, positive, comparative and superlative. Positive, nice, nicer and nicest. जैसे कि मैंने आपको रूल नंबर 1 में बताया था कि मोस्टली जो हमारे एडजेक्टिव्स होते हैं उनमें कंपेरेटिव में हमारे ई आर एड होते हैं लास्ट में एंड सुपरलेटिव में हमारे ई एस टी यूज होता है राइट. सो स्मॉल स्मॉलर स्मॉलेस्ट टॉल टॉलर टॉलेस्ट स्वीट स्वीटेस्ट स्वीटेस्ट लॉन्ग लॉन्गर लॉन्गेस्ट High, higher, highest, heavy. यहाँ पे Y वाला जो रूल मैं हमने आपको बताया था लास्ट रूल नंबर 4th में सॉरी मीन्स रूल नंबर आई थिंक 3 थर्ड कि Y जब होगा तो आपको Y को किस में चेंज करना है यू हैव टू चेंज Y इनटू I ओके एंड देन यू हैव टू ऐड ई आर इन कंपेरेटिव अगेन इन सुपरलेटिव यू हैव टू चेंज Y इनटू I एंड यू हैव टू ऐड ई एस टी इन सुपरलेटिव.
सो हैवी हैवियर हैवीएस्ट. नाउ थिन थिनर. अगेन मैं हमने ये वाला आपको रूल बताया था कि लास्ट में जब हमारा कॉन्सोनेंट हो और उससे पहले वोवल हो देन यू हैव टू डबल द कॉन्सोनेंट लेटर. थिनर थिनेस्ट. विद द हेल्प ऑफ द टेबल अबव वी कैन अंडरस्टैंड दैट इन द कंपेरेटिव डिग्री वी एड ई आर टू द वर्ड एंड इन द सुपरलेटिव डिग्री वी एड ई एस टी टू द वर्ड. ओके एज आई हैव टोल्ड यू इन द लेक्चर ऑल्सो बेटा कंपेरेटिव डिग्री में आपको ई आर यूज करना है लास्ट में एड वर्ड में और आपको सुपरलेटिव में ई एस टी एड करना है. ओके एनी वर्ड दैट्स एंड विद द कॉन्सनेंट वाई मैम ने आपको वाई वाला रूल भी बताया था कि वाई को आपको किस में चेंज करना है आई में एंड यू हैव टू एड ई आर इन कंपेरेटिव एंड आई एस टी इन सुपरलेटिव. तो वाई को आप आई में चेंज करोगे एंड इन सुपरलेटिव यू हैव टू एड ई एस टी. ओके सो यू आपको ये वाला रूल मैम ने आपको पढ़ाया था लेक्चर में. इन देयर कंपेरेटिव एंड सुपरलेटिव डिग्री रिस्पेक्टिवली एज इन हैवी हैवियर हैवीएस्ट समटाइम्स द लास्ट लेटर इज डबल एज इन थिन थिनर थिनेस्ट. ये डबल वाला भी बेटा बताया था कि जब आपका कॉन्सोनेंट है उससे पहले वोवल है देन यू हैव टू डबल द कॉन्सोनेंट लेटर. ओके देन एग्जाम्पल इज थिन थिनर थिनेस्ट. नाउ लेट अस सी द एक्सरसाइज. ओके नाउ लेट अस सी द एक्सरसाइज बेटा. फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट डिग्री ऑफ कंपेरिजन ऑफ द एडजेक्टिव्स इन ब्रैकेट्स. ओके जो आपके देखो यहाँ पे ब्रैकेट में एडजेक्टिव्स दिए हुए हैं राइट. सो आपको ये देखना है यू हैव टू रीड द सेंटेंस देन यू हैव टू सी विच डिग्री यू हैव टू फिल. ओके दिस इज द डैश दिस इज योर होमवर्क बट टू आई विल डू फॉर यू. दिस इज द डैश थिंग एनी वन हैज सेड टू मी टूडे मीन्स किसी ने उसको कोई ऐसी चीज़ कही है मीन्स आज तक नहीं कही किसी ने भी ऐसी चीज़. ओके दिस इज डैश थिंग एनी वन हैज सेड टू मी टूडे मीन्स कोई ऐसी चीज़ कही है किसी ने उसको ऐसी चीज़ आज कही है. तो नाइस है तो नाइस की बेटा यहाँ पे कौन सी डिग्री हम यहाँ पे यूज़ करेंगे क्योंकि किसी मीन्स कंपेरिजन यहाँ पे काफ़ी लोगों का हो रहा है मीन्स किसी ने उसको ऐसी चीज़ कही है मीन्स किसी ने आज उसको बहुत अच्छी चीज़ कही है. तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा सुपरलेटिव वाली डिग्री नाइसेस्ट की. तो वी विल राइट नाइसेस्ट. दिस इज द नाइसेस्ट थिंग एनीवन हैज सेड टू मी टुडे. आज मुझे किसी ने बहुत अच्छी बात मीन्स आज मुझे किसी ने बहुत अच्छी बात कही है. सो सेंटेंस बी तानी इज डैश देन शेली. ओके शॉर्ट यहाँ पे एडजेक्टिव दे रखा है ब्रैकेट में बेटा. सो शॉर्ट की हम कौन सी डिग्री यहाँ पे यूज़ करेंगे क्योंकि यहाँ पे दो लोगों का कंपैरिजन हो रहा है सो वी विल यूज़ कंपैरेटिव डिग्री. ओके सो वी विल राइट शॉर्टर. तानी इज शॉर्टर देन शेली. जो तानी है वो शेली से छोटी है. ओके नाउ मूव टू पेज नंबर 38. सो दिस इज योर होमवर्क रेस्ट यू हैव टू डू योर सेल्फ. ओके सी द मैंगो इज द डैश ऑफ ऑल फ्रूट. सो ऑल फ्रूट मीन्स सभी फ्रूटों की बात हो रही है यहाँ पे. ओके सो स्वीट यहाँ पे ब्रैकेट ऑलरेडी एडजेक्टिव दिया हुआ है तो यू हैव टू सी विच डिग्री यू हैव टू यूज हेयर. ओके सो यू हैव टू सी द सेंटेंस फर्स्ट देन यू हैव टू सी विच डिग्री यू हैव टू फिल अप. ओके सो दिस इज योर होमवर्क यू हैव टू डू योर सेल्फ. This activity is also your homework. Look at the pictures below and fill in the blanks using degrees of comparison with the word thick. So, आपको thick word से आपको इन्हें complete करना है. Sentence A. Figure 1 is the dash of the three figures. आपको जो figure 1 है वो कह रहा है figure 1 is the dash of the three figures. तो thick का आपको कौन सी degree यहाँ पे use करनी है. So, you have to fill up. In sentence B, figure 3 is dash than figure 2. So, figure 3 dash figure dash than figure 2. So, यहाँ पे दो figures का comparison हो रहा है बेटा. So, you have to see which degree you have to use here. Okay? So, this is also your homework. It is very easy activity. So, both the exercise you have to, means both activity and exercise you have to do yourself. Okay? So, if you like this video, please like and subscribe this channel. Thank you.